तो हेलो गाइज, आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो जिनका जिनका उत्तर प्रदेश पुलिस कंप्यूटर ऑपरेटर ग्रेड ए का टाइपिंग टेस्ट है 18 और 19 को लखनऊ में, वो लोग क्या करें और क्या ना करें इसके लिए वीडियो को देखें। तो सबसे पहले 2-3 दिन पहले आप अपने नाखून ना काटें। नाखून काटने से टाइपिंग करने पे बहुत इरिटेशन महसूस होती है। दूसरी कि आप लोग मॉक टेस्ट है, जो कि मॉक टेस्ट में एक लिंक आया होगा, उस मॉक टेस्ट के एडमिट कार्ड पे मॉक टेस्ट का लिंक आया होगा, उसको घर पे प्रैक्टिस ज़रूर करें और उसको देखें कि प्रैक्टिस करने पे वो आप टाइपिंग कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। और एक वो इंटरफेस जो है, जो कि सेम टू सेम इंटरफेस आपको वहीं पे मिलेगा, तो उसकी प्रैक्टिस ज़रूर करें। और जब भी आप टाइपिंग सेंटर पे जाएं तो अपने साथ कीबोर्ड ज़रूर लेकर जाएं और टाइपिंग देने से पहले एक बार हिंदी का और एक बार इंग्लिश का टाइपिंग ज़रूर करके जाएं। इससे आपकी उंगलियां फंसेंगी नहीं और एक वार्म अप हो जाएगा, जो कि आपको बहुत ही बेनिफिट करेगा। दूसरा कि आप पैनिक ना हो वहाँ पे जाने से पहले, और जाने के बाद भी पैनिक नहीं होना है, घबराना नहीं है आपको। और इजी मॉक टेस्ट जो भी हैं वो मारें, क्योंकि जो भी इस समय एआर पे डिफ़िकल्ट वाला या हार्ड वाला जो भी मॉक टेस्ट आ रहा है, वो 3200 से लेके 3400 की स्ट्रोक्स का हो रहा है, जो कि जिनको अगर आप 5 की स्ट्रोक्स से डिवाइड करेंगे तो वो 45-46 की स्पीड आ रही है उस तरह से। तो आप लोग इजी वाला मारिए। जिनका भी 3000 की स्ट्रोक्स अगर टाइप हो जा रहा है तो वो समझे कि उनका टाइप हो जाएगा। और नंबर्स वाले की प्रैक्टिस ज़रूर करें, क्योंकि नंबर्स वाले आ रहे हैं टाइपिंग में। वहाँ पे ये ध्यान रखें कि वहाँ पे हाईलाइट नहीं होता है, और हाईलाइट जो भी नहीं है उसको ज़रूर करके जाएं। हाईलाइट नहीं होता है वहाँ पे। और आसपास के लोगों पे जो भी टाइपिंग हो रहा है उन लोगों पे ध्यान ना दें। वहाँ पे जाएं तो वहाँ का प्लाई जो है, जहाँ पे कीबोर्ड लगा है, वो बहुत फिसलता ज़रूर है, तो अपने साथ एक रुमाल लेके जाएं और रुमाल को गीला करके और कीबोर्ड के नीचे ज़रूर लगा लें। और कीबोर्ड को स्टैंड जो है, स्टैंड करके ना करें, क्योंकि वहाँ पे फिसलता बहुत है। स्टैंड को बंद करके, और कीबोर्ड का स्टैंड को बंद करके अपने घर पे ही 2-3 दिन प्रैक्टिस कर लें। जिनको भी आदत लगी हुई है स्टैंड करके प्रैक्टिस करें, स्टैंड करके टाइप करने की, वो स्टैंड को बंद करके करें। और हिंदी में कोई भी स्पेशल कैरेक्टर नहीं आ रहा है तो स्पेशल कैरेक्टर का से डरे नहीं। अगर एक क्वेश्चन मार्क्स हो या इन्वर्टेड कामा हो, और या एक दो हैं, उनका अगर याद कर लें जो भी उसका कोड है। जैसे अल्ट के साथ 63 है जो कि क्वेश्चन मार्क का है, अल्ट के साथ 33 है जो कि एक्सक्लामेशन का है। यही दो आएंगे तो अधिक से अधिक आएंगे। बाकी जूम कर लें, इतना करें, जो भी पैसेज आप टाइप कर रहे हैं जूम करें कि 2 बार में आपका पैसेज स्क्रॉल करने पे ख़त्म हो जाए। वो ऑटोमेटिक स्क्रॉल नहीं होता है, आपको स्क्रॉल मैनुअली करना पड़ता है माउस से। तो इतना जूम करें। जूम करने से ये बेनिफिट ये है कि आपकी लाइन स्किप नहीं होगी। और आप जब भी टाइप कर रहे हैं तो जो टाइप हो रहा है उस मैटर को ना देखें, सिर्फ आपकी लाइन पे ही आपकी कंसंट्रेट करें अपने नज़र को। नहीं तो नीचे करेंगे और फिर ऊपर जाएंगे तो वो लाइन भूल जाएंगे कहाँ पे हम टाइप कर रहे हैं, फिर उसको ऊपर नीचे मैच करने में आपका टाइम ख़त्म हो जाएगा। और टाइप हो रहा है मैटर को ज़्यादा नहीं देखना है, और लाइन स्किप नहीं हो रहा है। बाकी आप आसपास में जो भी लोग हैं वहाँ पे एंट्री करने के बाद से आसपास के लोगों को ना देखें, सिर्फ अपने मॉनिटर पे ध्यान रखें और जो भी मॉक टेस्ट मिलता है मॉक टेस्ट को दें। और आपको बार बार भय लगेगा कि क्या होगा क्या नहीं होगा, इसका चिंता ना करें। बिल्कुल आप अपने टाइपिंग सेंटर में जाएं और टाइपिंग पे ध्यान दें। बाकी कैसा लगा आपको वीडियो, और क्या और भी आपकी क्वेरी है इसको ज़रूर बताएं। और कीबोर्ड के लिए कुछ लोग कह रहे थे कीबोर्ड कैसा आ रहा है, तो कीबोर्ड तो ऐसा वाला कीबोर्ड मिल रहा है आपको रजत पे, और एकदम हूबहू मिलता है आपको सिटी मॉडर्न एकेडमी पे, जो कि जेब्रोनिक्स का होता है, जिसमें ये बैक स्पेस बड़ी है, शिफ्ट भी बड़ी है, यहाँ इधर भी शिफ्ट बड़ी है। तो आप इस कीबोर्ड को देखिए। और यही वाला कीबोर्ड है। बहुत लोगों का कमेंट आया था कि
कीबोर्ड कैसा है हमको नहीं पता चल पा रहा था, जो कि एक तो हो सके तो जितना प्रैक्टिस हो सकता है उतना कीजिए और रेस्ट दे दे करिए, क्योंकि हाथ हाथ दर्द करने लगता है। तो इस बात का भी ज़रूर ध्यान रखें कि ज़्यादा ना कंटिन्यू टाइपिंग करें और आराम आराम से टाइपिंग करें और रिलैक्स होकर टाइपिंग करें और टाइपिंग करके आराम से जाएं। और कैसा लगा मेरा वीडियो ये ज़रूर बताएं, और जो भी क्वेरी हो कमेंट में हमसे पूछें, आपको जवाब मिलेगा। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।